नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ताज़ा समाचार में। दोस्तों, ये वीडियो राजस्थान वालों के लिए बेहद ही खास रहने वाली है। दोस्तों, मौसम संबंधी जानकारी के लिए वीडियो को आगे तक जरूर देखें। राजस्थान में मानसून आज फिर सक्रिय हो गया है। पूर्वी राजस्थान की कोटा, भरतपुर संभाग के कई जिलों में अच्छी बारिश हुई। कोटा में आज सुबह से लगातार हल्की बारिश हो रही है। झालावाड़ के डग में बीते 24 घंटे के दौरान 4 इंच से ज़्यादा पानी गिरा। कोटा बैराज बांध का जलस्तर बढ़ने के बाद प्रशासन ने 2 दरवाजे खोलकर 7500 क्यूसेक से ज़्यादा पानी चंबल में छोड़ा है। जवाहर सागर बांध का भी जलस्तर बढ़ने के बाद 6500 क्यूसेक पानी छोड़ा जा रहा है। जयपुर की स्थिति देखें तो आज सुबह से काले बादल छाए हैं। शहर में अलग अलग जगहों पर रुक रुक कर झिमझिम बारिश हो रही है। कोटा में सुबह 3 घंटे तक लगातार हल्की फुहार का दौर चला। अलवर भरतपुर क्षेत्र में भी सुबह से ही काले बादल छाए हुए हैं। कहीं कहीं पर बारिश भी तेज हो रही है। दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें व बेल आइकन प्रेस करें, क्योंकि दोस्तों इस चैनल के माध्यम से आपको मौसम की हर पल की जानकारी सबसे पहले दी जाती है। कोटा में औसत बारिश का आंकड़ा 716.6 mm है। इस साल अब तक में 1085.3 mm बारिश हो चुकी है। मौसम विभाग के अनुसार शनिवार को सुबह 8:30 बजे तक 35 mm बारिश दर्ज की गई। इधर कोटा बैराज से आज पानी की निकासी कम की गई है। सुबह 9 बजे बैराज के 2 गेट खोलकर 7500 क्यूसेक पानी डिस्चार्ज किया जा रहा है। आगे जवाहर सागर से 6500 क्यूसेक पानी की आवक हो रही है। इसके चलते बैराज के 2 गेट 3-3 खोलकर पानी रिलीज किया जा रहा है। मौसम विभाग के अनुसार राजस्थान में अब तक औसतन 414.4 mm बारिश हो चुकी है, जो सामान्य से 3% ज़्यादा है। पूर्वी राजस्थान के क्षेत्र की बात करें तो यहाँ सामान्य 6% बारिश ज़्यादा हुई, जबकि पश्चिमी राजस्थान के जिलों में औसत बारिश सामान्य से 2% कम हुई है। पिछले 24 घंटों के दौरान अलवर, बांसवाड़ा, बारां, भरतपुर, चित्तौड़गढ़, दौसा, जैसलमेर, झालावाड़, करौली, कोटा, पाली, प्रतापगढ़, राजसमंद, सवाई माधोपुर, सिरोही और उदयपुर जिले में बारिश हुई है। मौसम विभाग के मुताबिक आज भी कोटा, झालावाड़, बारां, चित्तौड़गढ़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, उदयपुर, सवाई माधोपुर, जयपुर समेत पूर्वी राजस्थान के अन्य जिलों में बारिश की संभावना है। दोस्तों, मौसम संबंधी जानकारी के लिए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करना न भूलें। और दोस्तों, कमेंट में ये बताएं आप कौन से जिले से वीडियो को देख रहे हैं। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।